कफ सिर्फ एस्मा या सर्दी होती है। 3 हफ्तों से ज्यादा चलने वाली खांसी नॉर्मल नहीं होती। रिपीटेड एंटीबायोटिक्स या इनहेलर बिना डायग्नोसिस के लेना एक कॉमन गलती है। लंग कैंसर और सीरियस लंग डिजीजेस में खांसी अक्सर पहला सिम्टम होती है। अगर 3 हफ्तों से ज्यादा खांसी चल रही है और इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है तो ओपीडी में एक डॉक्टर से डिटेल्ड लंग का इवैल्यूएशन कराना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये एक सीरियस बीमारी का बड़ा अर्ली लक्षण हो सकता है। इसको इग्नोर बिल्कुल भी ना करें और डिटेल्ड इवैल्यूएशन कराएं।